ठंडी सर्द रात थी। सुनसान सड़क के किनारे एक छोटा पिल्ला भूखा और डरा हुआ बैठा था। उसकी आंखों में डर और उम्मीद दोनों थे। तभी एक युवक वहां से गुजरा। उसने पिल्ले को देखा पर आगे बढ़ गया। कुछ कदम बाद उसका दिल नहीं माना। वो वापस लौटा और पिल्ले को गोद में उठा लिया। पास की दुकान से उसने दूध खरीदा और पिल्ले को पिलाया। पिल्ला खुशी से पूंछ हिलाने लगा। युवक उसे अपने घर ले गया। समय के साथ वही पिल्ला उसका सबसे अच्छा दोस्त बन गया। एक छोटा सा फैसला, दो जिंदगी।